एक बड़े बॉक्सिंग रिंग में आज का मुकाबला बेहद खास था। दर्शक जोर जोर से शोर मचा रहे थे क्योंकि रिंग में इंसान नहीं, बल्कि दो बिल्लियां आमने सामने थीं। एक थी लाल भूरी शेरनी जैसी बिल्ली और दूसरी थी चमचमाती सफेद बिल्ली। घंटी बजते ही सफेद बिल्ली ने तेजी से पंच मारा, लेकिन लाल बिल्ली ने तुरंत बचाव किया और पलटवार कर दिया। दर्शक तालियों और हूटिंग से गूंज उठे। दोनों बिल्लियां हिम्मत और जोश के साथ खेल रही थीं। फिर दोनों बिल्लियों ने एक दूसरे को गले लगा लिया और दर्शकों ने जोरदार तालियों से उनका स्वागत किया।